अगर आपको सर्दी खांसी जुकाम है, नाक से डिस्चार्ज आ रहा है, नाक में कंजेशन लग रहा है, सिर दर्द हो रहा है, सिर में कंजेशन लग रहा है, फेस में दर्द हो रहा है, तो दोस्तों आपको साइनस इन्फेक्शन हो सकता है। अगर ऐसी समस्या है, ऐसे सिम्टम्स है, तो आप REPL के ड्रॉप नंबर 147 का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में डालकर आपको पीना है। आपकी ये समस्या आप ठीक हो जाएगी। ऐसे ही हेल्थ टिप्स पाने के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू।